Good afternoon and welcome everyone. I'm Jatin Verma, your daily news analyst for UPSC Civil Services exam. So in today's newspaper, we are going to analyze news regarding the Chief of Defence Staff, and then we will see whether NPR and NRC are linked together or not. These are going to be the major issues. Then the third issue is IMF ne India ki jo rating downgrade kari hai, uske bare mein bhi hum discussion karenge. Chaliye start karte hain aaj ke news article se. सबसे पहले बता फर्स्ट ऑफ ऑल द मेरी क्रिसमस टू ऑल ऑफ यू गाइज आई विश यू ऑल अ वेरी मेरी क्रिसमस मे द नेक्स्ट ईयर बी द ईयर इन विच यू शुड विल बी क्लियरिंग योर एग्जाम यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम आप क्लियर करें सो आगे बढ़ते हैं न्यूज आर्टिकल्स के साथ में क्विकली कमिंग टू दिस न्यूज आर्टिकल्स ये इनके क्वेश्चन हैं आप लोग क्वेश्चन थोड़ा सा देख लीजिएगा विद रेफरेंस टू एनआरसी Consider the following statements. The register was first prepared after the 9th in a series of census held in India. Aaj ke news article se ye question hai. Then the second question. Consider the following statements regarding the features of cabinet committees mentioned in Indian constitution. To kal jo humare newspaper mein question tha, jo news clipping thi, cabinet committee on investment jo banai gai hai. Usi ko lekar ye question banaya gaya hai. To try to answer these questions, this is from static portion of Indian Polity. Right, now coming here, important articles, is government right in denying NPR-NRC link? Here is a fact check on official claims about population and citizenship registers. NPR data was first collected in the year 2010. Chief of Defence Staff gets cabinet approval. These three are this news number one, this is news number two in today's newspaper. Today's newspaper, if you have seen the newspaper at a glance, it's even, you would see that there are only three, four important news articles in today's newspaper. Economic revival key to bank's health. So this is the third important news. Then strict governance norms for banks soon. So India in the midst of significant slowdown, IMF. Right, so let's get started. Panel ne identify किया है कि coastal regulations coastal regulation zone violations हो रही हैं Alafuza में right तो Alafuza जो city है उसमें and then ये snippet for prelims religion no bar from for Padmanur's Yakshagana तो इसे थोड़ा सा देखेंगे prelims के लिए a multi faith committee in this Karnataka village has organized traditional performance for 60 years let's get started बाकी के भी इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स पे भी विल हैव अ क्विक लुक एट देम नंबर वन इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड कॉल्ड फॉर अर्जेंट पॉलिसी मेजर्स टू रिवर्स द करंट एक्रोनिम्स देते रहते हो डिजी धन और ये सब चीजें उसके mygov.in और प्राइम मिनिस्टर का जो पोर्टल है जहां पे आप अपने ग्रीवेंसेज लिख सकते हैं mygov.in और राइटर ये कह रहे हैं कि कैसे दूसरी तरफ इंटरनेट शटडाउन कर दिया गया छोटे छोटे शहरों में सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर तो mygov.in जैसी चीजों की क्या रेलेवेंस है फिर जब मौका पड़ने पर जब जरूरत आने पर आपको राइट नहीं देना है तो क्या फायदा दिस आर्टिकल सेज दैट टेकिंग स्टॉक ऑफ द मल्टीपल बेनिफिट स्टेमिंग आउट ऑफ द एग्जिस्टेंस एंड फंक्शनिंग ऑफ लोकल बॉडीज टू ऑल द स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व्ड द नीड फॉर स्टर्नर फिक्सिंग ऑफ अकाउंटेबिलिटी एंड इंस्टीट्यूटिंग चेक्स इन द सिस्टम टू अवॉइड एनी डिलेज इन द टाइम इज only more urgent यानी कि strengthening grassroots democracy से लेकर यह चीज है आपको इसमें यह बताना है कि जो स्टेट फिनेंस कमीशन के provisions हैं स्टेट फिनेंस कमीशन के provision कौन से amendment act में दिए गए हैं 73rd 74th या फिर 75th स्टेट फिनेंस कमीशन कौन से constitutional amendment act में दिया गया है 73rd 74 या 75 तो ये भी कुछ ज्यादा इसमें नहीं है एडिटोरियल में न्यूज के माध्यम से हम इसे कवर करते रहेंगे नाउ दिस आर्टिकल सेज दैट दो इन लाइन विद नाइट वर्क कन्वेंशन 1990 ऑफ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन मेनी स्टेट्स हैव अमेंडेड द फैक्ट्रीज एक्ट टू रिमूव बोथ द सेक्स बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन इन द नाइट वर्क एंड रिस्ट्रिक्शंस ऑन द फंडामेंटल राइट टू प्रैक्टिस एनी प्रोफेशन ऑक्यूपेशन ट्रेड और बिजनेस ऑफ वन्स चॉइस in a sector where there is a systemic failure and worker management relations are turbulent putting the onus of the worker safety and security in the hands of
मैनेजमेंट अलोन कैन बी रिस्की, यानी कि फैक्ट्रीज एक्ट जो नया बनाया जा रहा है हमारे इंडिया में, अभी लेबर रिफॉर्म किया जा रहा है, इंडियन लेबर कोड बनाया जा रहा है 4 बड़े लॉज को मर्ज करके, उसमें से एक लॉ है फैक्ट्रीज एक्ट। अब अगर फैक्ट्रीज एक्ट में जो जिम्मेवारी है नाइट शिफ्ट अगर किसी वर्कर्स की लगती है तो नाइट शिफ्ट के दौरान वर्कर्स की जिम्मेदारी का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो अगर फैक्ट्री की मैनेजमेंट को दी जाएगी ऐसे टाइम में जब वर्कर मैनेजमेंट रिलेशन इतने अच्छे नहीं हैं, ऐसे टाइम में ये कितना सही रहेगा, राइटर उस पर क्वेश्चन उठा रहे हैं, राइट। तो हम इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की जो वर्क कन्वेंशन है, इंडिया ने ये वर्क कन्वेंशन साइन कर रखा है या नहीं ये आपको बताना है, राइट। टुडे आई एम आस्किंग दिस क्वेश्चन, मे बी इन नेक्स्ट 2 or 3 days वी विल बी डूइंग अ थ्रेड बेयर डिस्कशन ऑन लेबर रिफॉर्म्स इन आर कंट्री। लेबर रिफॉर्म्स कौन कौन सी स्टेट लिस्ट की एंट्रीज हैं जिसमें लेबर रिफॉर्म दिया गया है, स्टेट लिस्ट या कॉन्करेंट लिस्ट या यूनियन लिस्ट। आर्टिकल 246 में जो 7th शेड्यूल में जो लिस्ट दी गई है मैं उनकी बात कर रहा हूँ, राइट। नाउ पॉलिटी एंड गवर्नेंस रिलेटेड इश्यूज, सबसे पहला मुद्दा, इज गवर्नमेंट राइट इन डिनाइंग NPR-NRC लिंक, विल मतलब ये जो NPR का NRC से कुछ लेना देना है या नहीं। गवर्नमेंट का जो क्लेम है NPR इज नॉट द बेसिस ऑफ NRC, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर इज नॉट गोइंग टू बी द बेसिस ऑफ NRC, NPR इज इंडीड द बेसिस ऑफ NRC। ये हिंदू की जो न्यूज टीम है उन्होंने ये फाइंड आउट किया है रीडिंग करके। NRIC as section 14A of Citizenship Act empowers the government to compulsorily register every citizen of India and issue an identity card and to maintain a national register of Indian citizens. The citizenship register is generated out of NPR database. Right. The citizenship registration of citizens and issue of national identity card rules 2003 introduced the term population register and said that the particulars collected in the population register shall be verified and scrutinized for the purpose of preparation and inclusion of citizenship register. तो सरकार ये deny कर रही है कि NPR का कोई जो relationship है NRC से नहीं है, लेकिन अगर हम ये चीजें read करें तो citizenship register is generated out of NPR database. सिटीजनशिप रजिस्ट्रेशन ऑफ citizens एंड इशू ऑफ नेशनल आइडेंटिटी कार्ड के जो रूल्स हैं, इट इंट्रोड्यूस द टर्म पॉपुलेशन रजिस्टर, और ये रूल ये कहते हैं कि पर्टिकुलर्स कलेक्टेड इन द पॉपुलेशन रजिस्टर शैल बी वेरीफाइड एंड स्क्रूटिनाइज्ड फॉर द पर्पस ऑफ प्रिपरेशन एंड इंक्लूजन इन द सिटीजनशिप रजिस्टर, यानी कि पॉपुलेशन रजिस्टर के जो पर्टिकुलर्स कलेक्ट करे जाएंगे उन्हें वेरीफाई किया जाए और फिर नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर में उन्हें जो है इनकॉर्पोरेट किया जाए। इन अदर वर्ड्स, विदाउट नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर देयर कैन बी नो NRC। अब उस तरफ नजर डालते हैं, NPR विल सीक वेरिफिकेशन ऑफ बायोमेट्रिक डिटेल्स फ्रॉम यूनिक आइडेंटिफिकेशन डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। अब NPR में UIDAI से डेटा लिया जाएगा। कुछ ऐसा हुआ था जब पी चिदम्बरम होम मिनिस्टर हुआ करते थे, तब उनके टाइम पे यह हो गया था कि UIDAI बनाई गई थी, तो उनको इस बात से प्रॉब्लम थी, होम मिनिस्ट्री को इस बात से प्रॉब्लम थी कि एक तरफ तो होम मिनिस्ट्री अपना प्रोजेक्ट चलाना चाह रही थी, 5,000 करोड़ रुपीज का ये प्रोजेक्ट था नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर को अपडेट करना कांग्रेस के टाइम पे। दूसरी तरफ उस टाइम के जो होम मिनिस्टर थे पी चिदम्बरम, उनको ये था कि अगर UIDAI पैरेलली काम करेगा तो फिर NPR की क्या जरूरत है, तो कहीं NPR की इंपॉर्टेंस कम ना हो जाए, यानी कि होम मिनिस्ट्री की इंपॉर्टेंस कम ना हो जाए, क्योंकि NPR तो होम मिनिस्ट्री जो है अपडेट करती है। उस टाइम पे कैबिनेट की मीटिंग बुलाकर डॉक्टर मनमोहन सिंह जो प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने ये रास्ता निकाला कि जो डेटा UIDAI का आएगा उसी से NPR की वेरिफिकेशन की जाएगी, जो कि बिल्कुल सही था। लेकिन जिस हिसाब से आधार बांटा गया है या एनरोलमेंट करी गई है, ये आपको भी पता है हमें भी पता है, वो फॉल्टी वे से है। तो इस वजह से अब सरकार की तो ये मंशा रहेगी कि NPR का डेटा दोबारा से कलेक्ट किया जाए ताकि कुछ लोग एक्सक्लूड हो सकें, राइट, आइडेंटिफाई किया जा सके इलीगल इमिग्रेंट्स को। एक्सरसाइज विल बी कैरिड आउट अक्रॉस द कंट्री एक्सेप्ट द स्टेट ऑफ असम, क्योंकि असम में ऑलरेडी NRC एक्सरसाइज हो चुकी है। दोज होल्डिंग आधार नॉट रिक्वायर्ड टू गिव बायोमेट्रिक्स फॉर NPR अगेन। डुप्लीकेटिंग मतलब ड्यूप्लीकेशन ऑफ एफर्ट क्यों करना है, NPR विल हैव बोथ बायोमेट्रिक एंड
demographic details. Point to be noted for prelims. Right, 15 demographic parameters included in national population register. Demographic parameters kya kya ho sakte hain ki aap kahan rehte ho, passport, government job, etc., etc. To be conducted from April 1, 2022, September 30, ye exercise conclude kari jayegi NPR ko update karne ki. To pehle hi jo humne problem solve kari wo ye hai ki NPR aur NRC mein ek relationship hai. Yes, section 14A of Citizenship Act, yani ki hame sirf prelims ke liye ye yaad rakhna hai, Citizenship Act is the basis of NRC, right? Then, no supporting documents needed. NPR will be a pan-India exercise, will seek information regarding date and place of birth of usual residents, mother and father, as well as his or her identity details like Aadhaar, passport, driving license. A usual resident is defined as a person who has resided in an area for past 6 months or more, or who intends to reside in that area for next 6 months. Data will be recorded as declared by respondents and no proof or supporting document will be required. So, ye kya kyun ja raha hai, right? Matlab koi supporting proof nahi chahiye hoga. Usual resident kaun hai, isse ye tay ho jayega, right? Sharing Aadhaar, passport, driving license and voter ID details will be voluntary. PAN details, PAN card jo hai income tax wala number, wo zaruri nahi hoga ki manga jayega, aisa kuch nahi hoga. No biometrics will be collected during national population register. Though the same can be sourced from UIDAI, yani ki jo Aadhaar authority ke paas mein data hai, wahan se data le liya jayega agar zarurat padegi sarkar ko to. NPR was last prepared in National Population Register was last prepared in 2010 along with Census 2011, followed by an updation in 2015. Mujhe aisa lagta hai personally ki sarkar ko National Register on Employment banana chahiye, right? National Register ki economy mein kya chal raha hai, ye sab cheezon pe zyada focus hona chahiye. Energies jo hain government employees ki, bureaucracy ki, policy makers ki, think tanks ki, Niti Aayog ki, उस काम में ज़्यादा लगाई जाए इस काम से, क्योंकि अभी समय की ज़रूरत ये है. जैसा हमने देखा IMF ने ये कहा है कि सरकार उतना एम्फेसिस नहीं दे रही है रिसेशन से रिकवर करने के लिए जितना ज़रूरत है. NPR will not be followed by NRC. NPR will not be followed upon by NRC. It is possible for the government not to establish a citizenship register at all. The earlier NPR exercise जो 2010 में करी गई थी did not result in creation of citizenship database. NPR, authority responsible, Registrar General and Census Commissioner of India, National Population Register ke liye, right? Data to be collected, name of the person, relationship to the head of the family, mother, father, date of birth, marital status, place of birth, nationality as declared, present address, etc., etc., right? Now, The Act says the government may maintain National Register of Indian Citizens. Shall नहीं है, may है यहाँ पे. It is up to the government. करना है तो ठीक है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, right? It is possible to argue that preparing a citizenship register out of National Population Register data is not mandatory. क्योंकि ये तो बहुत loose criteria है NPR के लिए तो. NPR में तो आप, मैं, सभी रोहिंग्यास और जो भी इलीगल इमिग्रेंट्स हैं वो भी रजिस्टर हो जाएंगे, तो उससे तो डेटा लोगे नहीं, राइट? उससे डेटा लेना तो बिल्कुल ही फ्यूटाइलिटी वाली एक्सरसाइज हो जाएगी. हाउएवर द 2003 रूल्स मैंडेट द रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया हु इज ऑल्सो द रजिस्ट्रार जनरल ऑफ सिटीजनशिप रजिस्ट्रेशन शैल एस्टैब्लिश एंड मेंटेन द नेशनल सिटीजनशिप रजिस्टर. 2003 के रूल्स ये कहते हैं कि रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया को नेशनल सिटीजनशिप रजिस्टर मेंटेन करना जरूरी है, मैंडेटरी है. हु इज एन इंडियन सिटीजन? एवरी पर्सन लिविंग इनसाइड द टेरिटरी ऑफ इंडिया ऑन 26th of November, राइट? एवरी पर्सन बॉर्न इन इंडिया बिटवीन दिस डेट, देन एवरी पर्सन बॉर्न आफ्टर July 1, 1987 एंड बिफोर December 3, 2004, हु हैज एटलीस्ट वन पेरेंट हु वॉज एन इंडियन. तो ये सारा क्राइटेरिया, जैसा मैंने आपको बताया कि कुछ लोग आप में से प्लीज ये आंसर करें, आर्टिकल 5 टू आर्टिकल 1 एक बार पढ़ लें, राइट? एवरी पर्सन बॉर्न आफ्टर 3rd December 2004 हु हैज बोथ पेरेंट्स
as citizens of India, or one parent was an Indian citizen at the time of birth of the child, and the other is not an illegal migrant. Now, no person of Indian origin born outside India on or after 3rd December 2004 is a citizen by descent, unless the birth is registered at an Indian diplomatic mission within 1 year of the date of birth. Ye baat samajh mein aa rahi hai? Matlab, no person of Indian origin born outside India on or after 3rd of December 2004 is a citizen by descent in India, unless the birth is registered at an Indian diplomatic mission within 1 year of the date of birth of such child. And parents don't hold the passport of an other country. यानी कि अगर कोई इंडियन पेरेंट्स हैं जो यूएसए में रह रहे हैं, उनके बच्चे के जन्म होने के एक साल के अंदर अंदर इंडियन डिप्लोमेटिक मिशन के साथ यूएसए में रजिस्टर नहीं करवाया, तो उस बच्चे को इंडियन सिटीजनशिप बाय डिसेंट नहीं मिल पाएगी, राइट? सेंटर इज ऑल्सो मैंडेटेड बाय द रूल्स टू कैरी आउट अ हाउस टू हाउस एन्यूमरेशन, हाउस टू हाउस डोर टू डोर सर्वे जिसे हम बोलते हैं, एंड कलेक्शन ऑफ पर्टिकुलर्स रिलेटेड टू एवरी इंडिविजुअल एंड फैमिली इंक्लूडिंग सिटीजनशिप स्टेटस. No proof of details or biometrics will be collected during NPR. No proof of biometric details or any other details will be collected. In the initial phase, details may be accepted based on self-declaration. Maine jo keh diya wahi sahi hai, right? Now, however, if a citizenship register is to be generated, scrutiny of documentary proof may become necessary. Biometrics were collected during the last NPR for some, and biometrics collected for Aadhaar were used for others. As Aadhaar coverage saturation is close to 98%, it is possible to dispense with the collection of biometrics during the NPR. Matlab, kyunki Aadhaar already 98% logon ke paas mein Aadhaar hai, to ye possible hai ki NPR ke liye bhi Aadhaar ka jo data already hai, use kiya ja sakta hai, right? This was the original objective of NPR. NPR is being updated for efficient delivery of welfare and social benefits under the government schemes, right? अब ये अलग बात है कि NPR exercise के लिए वही government officials जो welfare schemes में या जो और सरकारी विभागों में teachers हैं या कोई और काम कर रहे हैं, उनको deputation पे लिया जाएगा. तो welfare schemes की delivery थोड़े time के लिए तो inefficient हो जाएगी, right? उसके बाद शायद streamline हो जाए, शायद. The act was, this was the original objective of NPR, but with Aadhaar being introduced and backed by a legislation, kyunki Aadhaar Act 2016 hai, which mandates linking of subsidies and welfare schemes to possessing an Aadhaar number, it may not be correct to argue that NPR is needed. Ab NPR ki kya zarurat hai, right? Agar Aadhaar se linkage hai aur legally Supreme Court ne Aadhaar ke section 57 ko delete karne ke baad बाकी सारा आधार एक्ट वैलिड कह दिया. ये कह दिया कि वेलफेयर स्कीम्स, मनरेगा या बाकी नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, इंदिरा गांधी नेशनल ओल्ड एज पेंशन एक्ट, बाकी के एक्ट्स के लिए आप जब आधार यूज कर ले रहे हो, कर सकते हो, तो फिर एनपीआर क्यों कर रहे हो? कभी कभी ये ख्याल आता है कि वो बोलते हैं ना, बेकार आदमी कुछ किया कर, सिले कपड़े उधेड़ के फिर से सिया कर. अब अगर काम अच्छे से चल रहा है आधार से, आधार में आपने पेनिट्रेशन भी बढ़ाया, 98% पेनिट्रेशन हो चुका है, क्यों ना आधार को और ज्यादा परफेक्ट किया जाए, राइट? बात पे ध्यान देना. अब एनपीआर बनाओगे, फिर रीवैलिडेट करोगे, फिर सब कुछ करोगे, तो उससे हो क्या जाएगा? नाउ आधार, ये मेरा पर्सनल व्यू पॉइंट था, नथिंग कुछ ऐसा कि लिखने लाइक. नाउ यूनियन होम मिनिस्ट्रीज नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर प्रोजेक्ट ऑल रेजिडेंट्स ऑफ इंडिया अबव 18 will get resident identity card after the Registrar General of India collects their biometric data, right? Now, NPR data was first collected in 2010. Data for NPR was first collected in 2010, and West Bengal was one of the 5 states that used the requisite information for planning various beneficiary schemes. Other states which used NPR data collected by NPR data कौन कलेक्ट करता है? Registrar General of India. Okay, West Bengal and Kerala issued orders last week that they will not allow NPR in their states. The states declined to update the National Population Register in the middle of the apprehensions that it will be followed by NRC.
राइट, इसीलिए गवर्नमेंट ये डिनाई कर रही है कि एनपीआर का एनआरसी से कोई लेना देना नहीं है. अ सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल सेड, मतलब जिनको एनपीआर का आईडी कार्ड नहीं मिलेगा उनको एनआरसी में रजिस्ट्रेशन नहीं मिलेगा. अब उनको एनआरसी में रजिस्ट्रेशन नहीं मिलेगा तो फिर उन्हें देश से निकाला जा सकता है, ये भी हो सकता है. राइट, एनपीआर वॉज अपडेटेड बाय 2015 बाय सीडिंग इट विद बायोमेट्रिक डिटेल्स ऑफ आधार, यानी कि आधार डिटेल्स को एनपीआर के लिए लिंक किया गया था. डेटा अंडर एनपीआर वॉज कलेक्टेड थ्रू डोर टू डोर एन्यूमरेशन अंडर वेरियस कैटेगरीज लाइक एज, जो हमने देख लिया, एज, प्लेस ऑफ बर्थ, नेशनैलिटी एटसेट्रा. दो द गवर्नमेंट डिनाइज दैट देयर वॉज एनी लिंक बिटवीन एनपीआर, गवर्नमेंट तो ये सिरे से मना कर रही है कि एनपीआर और एनआरसी के बीच में कोई लिंक नहीं है, लेकिन जैसा हमने देखा 2003 के जो रूल्स हैं सिटीजनशिप एक्ट 1955 के, वो ये कहते हैं कि एनआरसी विल बी प्रिपेयर्ड एट द लोकल, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट एंड नेशनल लेवल आफ्टर वेरीफाइंग द डिटेल्स इन एनपीआर. और साथ में ये भी कहा जा रहा है सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस इज बेस्ड ऑन एनपीआर डेटा. हाउस होल्ड वाइज एनपीआर डेटा वॉज यूज इन बेटर टारगेटिंग ऑफ स्कीम सच एज आयुष्मान भारत एटसेट्रा. नाउ चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाया जा रहा है. आप लोगों ने करगिल मूवी देखी होगी तो करगिल मूवी में क्या होता है, आर्मी और एयरफोर्स के रेस्पॉन्स में कोऑर्डिनेशन नहीं हो पाता क्योंकि एयरफोर्स के पास में जो मिग विमान होते हैं, मिग एयरफोर्स जेट्स रहते हैं जो, वो रात में नहीं उड़ पाते. राइट, इसी वजह से कोऑर्डिनेटेड रिस्पॉन्स के लिए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की पोजीशन बनाई जा रही है. उसमें क्या होगा, एक जॉइंट कमांड सेंटर होगा जिसमें कि आर्मी, नेवी और एयरफोर्स क्या कर रही हैं, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स कैसे कैसे इन तीनों में सिनर्जीज बिठाई जाएंगी वॉर के दौरान, ये तय किया जाएगा. इसका फायदा ये होने जा रहा है. और इसका दूसरा फायदा ये होने जा रहा है कि आर्मी भी जैसे कि हेलीकॉप्टर्स की डिमांड करती रहती है, आर्मी ये कहती है कि जब कभी हम एयरफोर्स से हेलीकॉप्टर्स की मदद मांगते हैं तो एयरफोर्स अवेलेबल नहीं करवा पाती इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम. तो अब क्या होगा, ये CDS के अंडर तीनों पोजिशन, तीनों जो कमांड्स हैं हमारी, तीनों इनकी बैकएंड कॉल पे रहेंगी. इससे ड्यूप्लीकेशन ऑफ रिसोर्सेज, नेवी जो है अलग से एयरक्राफ्ट नहीं मांगेगी, आर्मी जो है अलग से एयरक्राफ्ट नहीं मांगेगी और एयरफोर्स जो है उनको अलग से नेवल शिप्स नहीं चाहिए होंगे. राइट, ये छोटे फायदे हैं. बड़ा फायदा ये है कि जंग के टाइम पे कोऑर्डिनेशन बेटर होगा. और ये भी कहा गया है कि CDS अब RTI के अंडर आएगा. इन अकॉर्डेंस विद द प्रोविजंस ऑफ RTI एक्ट 2005 द आर्म्ड फोर्सेस विल बी ब्रॉट अंडर द एम्बिट ऑफ DMA एंड विल डील विद वर्क्स रिलेटिंग टू 3 सर्विसेज एंड प्रोक्योरमेंट एक्सक्लूसिव टू सर्विसेज एक्सेप्ट कैपिटल एक्विजिशंस. प्रोक्योरमेंट जो है एक्सक्लूसिवली सर्विसेज के लिए होगा एक्सेप्ट कैपिटल एक्विजिशन, जो बड़े बिग टिकट हमारी जो एक्विजिशन हैं वो. द ब्रॉड मैंडेट ऑफ CDS इंक्लूड ब्रिंगिंग अबाउट जॉइंटनेस इन द ऑपरेशंस, लॉजिस्टिक्स, ट्रांसपोर्ट, ट्रेनिंग, सपोर्ट सर्विसेज, कम्युनिकेशंस, रिपेयर एंड मेंटेनेंस, सो दैट दीज 3 ऑर्गन्स आर नॉट वर्किंग इन सीलोज, वाटर टाइट कंपार्टमेंट में नहीं बल्कि कोऑर्डिनेशन के माहौल में काम हो सके. तो CDS विल एक्ट एज द प्रिंसिपल मिलिट्री एडवाइजर टू डिफेंस मिनिस्टर ऑन ऑल ट्राई सर्विसेज मैटर्स. हाउएवर द चीफ्स ऑफ 3 आर्म्ड फोर्सेज विल कंटिन्यू टू एडवाइज द डिफेंस मिनिस्टर ऑन द मैटर्स एक्सक्लूसिवली कंसर्निंग देयर रिस्पेक्टिव सर्विसेज. तो अब यानी कि यह है कि डिफेंस मिनिस्टर तक जो एक्सेस है वो CDS का रहेगा, इनका एक्सेस थोड़ा डॉटेड हो जाएगा, कम हो जाएगा, मतलब समझ रहे हो, यानी कि डिफेंस मिनिस्टर तक अभी ये तीनों चीफ जो हैं फ्रीली इनके बीच में कॉन्वर्सेशन रहता है डिफेंस सेक्रेटरी के थ्रू, अब चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के थ्रू रहेगा. यानी कि CDS जो पिक्चर डिफेंस मिनिस्टर को दिखाना चाहेंगे वही दिखाएंगे. राइट, इनको इंडिविजुअल एक्सेस नहीं होगा, तो ये अच्छा भी है. CDS वुड नॉट एक्सरसाइज एनी मिलिट्री कमांड इंक्लूडिंग ओवर द सर्विस चीफ्स. अ मेजर टास्क ऑफ CDS का मिलिट्री कमांड के ऊपर कोई डायरेक्ट इंटरफेरेंस या कुछ ऐसा कमांड नहीं रहेगा. अ मेजर टास्क ऑफ CDS इज टू ब्रिंग अबाउट सिनर्जी एंड ऑप्टिमाइज प्रोक्योरमेंट, ट्रेनिंग एंड लॉजिस्टिक्स. इन हिज कैपेसिटी एज द परमानेंट चेयरमैन COSC, द CDS वुड एडमिनिस्टर ट्राई सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशंस, एजेंसीज एंड कमांड्स रिलेटेड टू साइबर एंड स्पेस. CDS विल ऑल्सो बी अ मेंबर ऑफ डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल. डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के हेड कौन होते हैं ये आप बताओगे, डिफेंस मिनिस्टर होते हैं. राइट,
and Defence Planning Committee chaired by National Security Advisor. So, ye yahan se prelims ke liye note kar lo. I request the people who are regular to please cite this in the comment section. Ki Defence Planning Committee ke jo chief rehte hain, wo National Security Advisor rehte hain. Aur Defence Acquisition Council ke jo chief hain, wo Defence Minister hain. In the strategic domain, CDS would function as military advisor to nuclear command authority, chaired by the Prime Minister. Optimizing procurements and training will be a major area of responsibility of the CDS. Apart from implementing the long-term capital acquisition plans, the functions of CDS include to assign inter-services prioritization to capital acquisition proposals based on the anticipated budget. So, missing the big picture. India is struggling with the lack of a roadmap, planning, expertise and major defense reform. National security strategy. Status kya hai? Yet to be implemented. Yet to be completed, though the government is believed to be working on draft national security strategy. Right. Chief of defense staff not appointed despite recommendations by a group of ministers in 2010. Teesri badi baat. Integrating the armed forces into theater commands. Status. Sekatkar committee ne ye kaha tha, creating three integrated commands to replace the existing 17 separate commands. Yani ki army ki jo northern command hai, western command hai, eastern hai, southern hai, central hai, unko merge karna chahiye aur integrated commands banani chahiye. Right? Yet to be implemented. Iska ek nuksan bhi hoga theater command ka. Dekho ek choti si cheez bata raha hu. 2011 mein ye report aayi thi ki ye agar New Delhi hai to New Delhi ki taraf जो उस समय के जो आर्मी जनरल थे जनरल वीके सिंह वो दो तीन कमांड्स को उन्होंने ये ऑर्डर दिया था कि न्यू दिल्ली की तरफ आगे प्रस्थान कीजिए राइट तो फोर्सेस वर मोबिलाइज टुवर्ड्स न्यू दिल्ली तो उस समय के डिफेंस सेक्रेटरी और जो डिफेंस मिनिस्टर थे एके एंटनी उनके बीच में ये मीटिंग हुई कि ये न्यू दिल्ली की तरफ फोर्सेस क्यों आ रही हैं ये आशंका तक जताई गई कि शायद आर्मी कूप करने वाली है क्योंकि उस समय 2011 में सरकार के खिलाफ काफी ज्यादा एलिगेशंस ऑफ करप्शन लग रहे थे और ये सब राइट तो अगर उस समय जनरल आर्मी वीके सिंह से ये पूछा गया कि क्या कुछ ऐसा था तो उन्होंने बहुत अच्छे से कहा दीज आर फेबल्स ऑफ सिक माइंड यानी कि ये एक बीमार दिमाग के ख्याली पुलाव हैं यानी कि उन्होंने डिनाई कर दिया था लेकिन मूट क्वेश्चन ये है कि आर्मी की कुछ कमांड्स को आर्मी जनरल ने न्यू दिल्ली की तरफ मोबिलाइज करने को क्यों कहा ऐसा तब हुआ जब 17 सेपरेट कमांड्स थी और हैं अगर इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड्स हो जाएंगी तो क्या ऐसे खतरे नहीं हो सकते इवन दो हमारी इंडियन आर्मी बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है लेकिन उस समय अगर ये सस्पिशन पैदा हुआ था सिविल गवर्नमेंट के दिमाग में तो आगे ये और चीज़ें बढ़ सकती हैं शेकतकर कमेटी की रिकमेंडेशंस इसीलिए शायद इम्प्लीमेंट नहीं करी गई Defence planning to harmonize budget spending priorities. Status, a defence planning committee was set up under National Security Advisor Ajit Doval. Defence planning committee. A permanent body, it includes defence and foreign secretaries and three service chiefs. So, iski membership bhi prelims ke liye aap note kar le. Iski membership kya hai? Ye aap comment section mein likhoge ek bar. Likhi hai yahan pe, lekin likh dena zarur. Reducing wastage. Redeployment of personnel status. The government is redeploying 57,000 personnel as per Shekhatkar committee recommendation to be completed by December 2019. Iske alawa ye Times of India se liya hai. Post of CDS pending since 1999 Kargil conflict. Required for single point military advice to government. Synergy among three services. Then over 70 countries have CDS-like posts to integrate military planning and operations. India has 17 single service commands. Only two unified commands, Andaman and Nicobar and Strategic Forces Command. Unified command banane ki baat ho rahi hai, right? Theater commands. Theater commands are cost effective, save resources and prepare forces for integrated land, air, sea operations. So, agar hum apne neighborhood ka scenario dekhein, तो थिएटर कमांड्स की बहुत उसमें फायदा रहेगा राइट इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड्स रहेंगे तो आर्मी के 7 हो जाएंगे आईएएफ के 7 नेवी के 3 राइट अर्जेंट नीड फॉर यूनिफाइड कमांड्स टू हैंडल स्पेस साइबर स्पेस एंड स्पेशल ऑपरेशंस अदर्स
अदर जो सुझाव आते रहते हैं, ओवरऑल ऑफ वर्किंग ऑफ डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन 50 लैब्स, 4 डिफेंस शिपयार्ड्स बनाने की जरूरत है, 5 डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स और 41 ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज जो ये राइफल एट्सेट्रा या बारूद गोला बारूद बनाए जाते हैं. वी नीड टू बॉल्स्टर डिफेंस इंडस्ट्रियल बेस बाय गेटिंग प्राइवेट सेक्टर इन डिफेंस प्रोडक्शन इन अ बिग वे. इसके लिए आप ये बताएंगे कि डिफेंस में FDI लिमिट क्या है, कमेंट सेक्शन में आपको ये ढूंढ के बताना है. इंटीग्रेट सर्विस हेडक्वार्टर्स विद डिफेंस मिनिस्ट्री, सर्विसेज के जो हेडक्वार्टर्स हैं उसको डिफेंस मिनिस्ट्री के साथ में इंटीग्रेट करने की जरूरत है. पोस्ट मिलिट्री ऑफिसर्स एज डायरेक्टर्स और ज्वाइंट सेक्रेटरीज, IAS ऑफिसर्स नहीं बल्कि मिलिट्री ऑफिसर्स होने चाहिए ताकि वो बेटर वे में चीज़ों को समझ सकें. स्लैश द कम्बरसम प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर्स, यानी कि अगर आदमी को कुछ खरीदना है तो प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर ऐसा नहीं है कि कैबिनेट कमेटी ऑन डिफेंस, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के पास वो मैटर जाएगा. आर्मी के पास में छोटी मोटी चीज़ें खरीदने का अप टू अ लिमिट ऑफ लेट्स से 100 करोड़ 200 करोड़, आर्मी के पास में ये पावर्स, आर्म्ड फोर्सेस के पास में ये पावर्स होनी चाहिए. लेकिन हमारी कंट्री में इतिहास थोड़ा बुरा है, यहाँ पे बोफोर्स स्कैम, कॉफिन स्कैम, इसकी वजह से शायद पॉलिटिकल लेवल, पॉलिटिको एग्जीक्यूटिव लेवल से अप्रूवल चाहिए होता है, राइट. लिस्ट ऑफ कंट्रीज जहां पे कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ऑलरेडी बनाई गई है. तो आज ये था इसका थ्रेडबेयर एनालिसिस. मेरा काम सिर्फ न्यूज़पेपर पढ़ना नहीं है, जगह जगह से ये चीजें इकट्ठी करके आपके सामने लेके आना है ताकि हम इन्हें एनालाइज कर सकें अच्छे से. नाउ इकोनॉमी एंड इंटरनल सिक्योरिटी रिलेटेड इश्यूज, इकोनॉमिक रिवाइवल की टू बैंक्स हेल्थ, एक नजर आपके कॉमेंट्स पे डाल लेते हैं. इन द मीन टाइम वाइल द इंडियन बैंकिंग सेक्टर्स फाइनेंशियल पैरामीटर्स While the Indian banking sector's financial parameters such as bad loans and capital adequacy, they have shown an improvement in the recent times. The overall health of the banking sector will depend upon revival in economic growth. Reserve Bank of India ne apni report mein kaha hai, रिपोर्ट ऑन ट्रेंड एंड प्रोग्रेस ऑफ बैंकिंग इन इंडिया 2018-19, राइट. नाउ द हेल्थ ऑफ द बैंकिंग सेक्टर हिंजेस अराउंड अ टर्न अराउंड इन मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशंस एंड द ग्रोथ स्लो डाउन ऑफ द कंट्री इंटेंसिफाइड विद GDP ग्रोथ फॉर द सेकेंड क्वार्टर ऑफ द करेंट फाइनेंशियल ईयर डिपिंग टू अ 6-year लो ऑफ 4.5%. The report noted that during 2018-19, the asset quality of scheduled commercial banks turned around after a gap of 7 years, with overhang of stressed assets declining and fresh slippages arrested. As a result of declining provisioning requirement, banking sector returned to profitability in the first half of 2019-2020. Besides, recapitalization had helped public sector banks in shoring up their capital ratios. Despite the improvement in some of the parameters, the risk averse nature among the lenders was worrisome. To bawajood iske ki kuch parameters jo hai improve ho rahe hain, retail credit zyada badh raha hai, retail credit, car loans vagera liye ja rahe hain, lekin uske bawajood bhi risk averse nature, banks abhi bhi lending dene mein, banks abhi bhi loan dene mein thoda hichkicha rahe hain, right. ट्विन बैलेंस शीट सिंड्रोम उन सब के चलते. क्रेडिट स्लो डाउन, RBI की रिपोर्ट का ये कहना है, द स्लो डाउन ऑफ क्रेडिट फ्लो टू द कमर्शियल सेक्टर इन द फर्स्ट हाफ ऑफ 2019-2020 वॉज एविडेंस ऑफ द एवर्जन टू रिस्क. इन टर्न दिस वार्निंग ऑफ द कॉन्फिडेंस इज वेइंग ऑन ओवरऑल इकोनॉमिक एक्टिविटी. दिस इज वरीसम एज इट इज टेकिंग होल्ड एट अ टाइम वेन द रीसेंट इम्प्रूवमेंट इन द एसेट क्वालिटी एंड प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ द बैंकिंग सेक्टर are at nascent stage and capital ratios of public sector banks are shored up due to recapitalization by the government. So government ne banko mein poonji nivesh kiya hai, government ne banks mein capital reinvest kiya hai taki banks ki jo capital adequacy ratio hai Basel norms ke tahat use optimum level pe required level pe laya ja sake. Asset quality of scheduled commercial banks turns around after 7 years. To ye sarkar ne acha kaam kiya hai isme mein.
Now, sector returned, banking sector returned to profitability on declining provisions need in first half of this year. April से September का जो period था, sector में, banking sector में profitability देखने को मिल रही है overall. वो अलग बात है कि इंडिया का सबसे बड़ा बैंक SBI ने लॉस प्रॉफिट किया, लॉस जो है पोस्ट किया है. रिकैपिटलाइजेशन हेल्प पब्लिक सेक्टर बैंक्स शोर अप कैपिटल रेशियोज. तो उनकी जो कैपिटल टू रिस्क रेशियोज हैं, डेट रेशियोज हैं, वो इंप्रूव हुई हैं बैंक्स की. कैपिटल इन्फ्यूज्ड बाय द गवर्नमेंट इन पब्लिक सेक्टर बैंक्स जस्ट इनफ टू मीट द रेगुलेटरी मिनिमम ऑफ 9% एज पर बेसिल 3 नॉर्म्स. राइट, बेसिल 3 नॉर्म्स. Public sector banks' financial health must be assessed by ability to access capital markets. Now, the report observed that capital infusion by the government in public sector banks was just enough to meet the regulatory minimum requirement. So, ये सब हमने इस slide में cover किया है. आप लोग थोड़ा सा इसे पढ़ सकते हो. कल परसों हमने देखा था कि operation twist क्या होता है. आप लोग comment section में बताओगे meaning of operation twist. ऑपरेशन ट्विस्ट का मतलब क्या है ये आप बताएंगे. क्लियर. स्ट्रिक्ट गवर्नेंस नॉर्म्स फॉर बैंक्स सून. आरबीआई का ये कहना है, आरबीआई इज प्लानिंग टू इश्यू फ्रेश कॉर्पोरेट गवर्नेंस नॉर्म्स विच विल बी इन लाइन विद द ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिसेस. द ग्रोइंग साइज एंड कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम अंडरस्कोर्स द सिग्निफिकेंस ऑफ स्ट्रेंथनिंग कॉर्पोरेट गवर्नेंस स्टैंडर्ड्स इन regulated entities. The central bank said recent governance failures in some financial entities have brought to the fore the impact of the quality of corporate governance on efficiency in allocation of financial resources as well as the impact of good quality corporate governance on financial stability. Is vishay pe RBI is in the process of in response RBI is in the process of issuing draft guidelines on corporate governance for regulated entities. The objective of these guidelines is to align the current regulatory framework with global best practices while being mindful of the context of domestic financial system. Domestic financial system ki peculiarities ko dhyan mein rakhte hue ye kiya jayega. Clear? Now, commenting on the issue of cooperative banks. Cooperative banks, the banking regulator RBI ने कहा, given there was a pressing need for an umbrella organization for cooperative banking sector, which can provide liquidity and capital support to member banks, RBI has given approval for its formation. Right? So these things are there. Now, India in the middle of significant slowdown. IMF का ये कहना है, India is now in the midst of a significant economic slowdown. Urging the government, IMF government को ये कह रहा है to take urgent policy actions to address the current prolonged downturn. ये cyclical है, structural नहीं है, तो इसको इससे निपटना आसान है. लेकिन अगर ये cyclical ज़्यादा देर तक चला तो ये structural problem हो जाएगा Indian economy के लिए. With risk to outlook tilted to the downside, जो Indian economy पे जो IMF की outlook है वो डाउनसाइड की तरफ ज्यादा उसका झुकाव है. आईएमएफ के डायरेक्टर्स का ये कहना है कंटिन्यूड साउंड मैक्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट की जरूरत है इंडियन इकोनॉमी को. ग्रोथ इन द सेकंड क्वार्टर ऑफ दिस ईयर केम इन एट 6-year लो ऑफ 4.5%. और इस ग्रोथ की जो कॉम्पोजिशन है एग्रीकल्चर या मैन्युफैक्चरिंग और ये सब कॉम्पोजिशन ये बताती है कि प्राइवेट डोमेस्टिक डिमांड एक्सपैंडेड बाय Only 1%. Private domestic demand का गिरना, इसके लिए सरकार को income बढ़ाने की ज़रूरत है. Rural India में रह रहे लोगों की या urban India में रह रहे लोगों की income बनाने की ज़रूरत है. Most high frequency indicators जो growth के लिए ध्यान में रखे जाते हैं वो ये बताते हैं कि weak economic activity has continued into the month of December. This can be attributed to the abrupt reduction in non-banking financial companies. Credit expansion and the associated broad-based tightening of the credit conditions, right? So, ab last mein dekhe, weak income growth, especially rural, has been affecting private consumption. So, pichle dino maine bataya tha ki government ne manrega wages ko CPI for consumer price index for agricultural laborers se link kiya hai. Usse kya hoga ki gareeb aadmi jo rural India mein reh rahe hain, manrega ke under kaam le rahe hain,
उनका वेतन, उनकी सैलरी, उनकी वेजेस बढ़ेंगी. अगर उनकी वेजेस बढ़ेंगी तो वो ज़्यादा खरीदारी करेंगे. ये सिर्फ एक कदम लिया है सरकार ने, ऐसे 10 और कदम लेने की ज़रूरत है ताकि इकोनॉमी को रिवाइव किया जा सके, राइट? सो दिस वॉज ऑल फॉर टूडेज डेली न्यूज एनालिसिस गाइज. देर आर मोर इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल्स बट दे आर नॉट एज इंपॉर्टेंट. म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट्स के लिए, माइनर्स के लिए नॉर्म्स को जो है थोड़ा इंप्रूव किया गया है, ये आप थोड़ा खुद पढ़ सकते हैं. इसका PDF जैसा मैंने बताया कि मेरी वेबसाइट पे शेयर कर दिया जाता है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं. और अनअकैडमी पे 27th ऑफ दिसंबर को जो करंट अफेयर्स राउंड अप कोर्स स्टार्ट होने जा रहा है उसके लिए भी आप एनरोल कर सकते हैं. जतिन वर्मा 71 कोड यूज कर सकते हैं, या फिर स्पेशल डिस्काउंट पाने के लिए जतिन YT71. ये जो कोड है सिर्फ 27th ऑफ दिसंबर तक वैलिड है. जतिन YT71, YT मतलब YouTube, राइट? तो जतिन YT71 से आपको कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट इसमें मिल जाएगा. कोस्टल डिस्ट्रिक्ट कमेटी हैज आइडेंटिफाइड एज मेनी एज 4500 अनऑथराइज कंस्ट्रक्शंस इन कोस्टल रेगुलेशन जोन. तो आज ही हमने इसका फैक्चुअल कवरेज करा है, तो इसे सिर्फ पढ़ने का कोई फायदा होगा नहीं. कल हम क्या करेंगे कि कोस्टल रेगुलेशन जोन में क्या क्या कहा गया है उसे थोड़ा सा स्टडी करेंगे इसी न्यूज आर्टिकल के साथ में, राइट? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है इस पे, तो ये आप आंसर करेंगे इन द कमेंट सेक्शन प्लीज. स्निपेट फॉर प्रीलिम्स, ये भी हम कल के न्यूज़पेपर में, न्यूज एनालिसिस में डेफिनेटली इसे कवर करेंगे. थोड़ा सा ये इंडियन एक्सप्रेस से कुछ कुछ चीजें आज रह गई हैं, ड्यू टू पॉजिटिव ऑफ टाइम आई मे नॉट बी एबल टू कवर देम. और वैसे ये खुद पढ़ने वाली चीजें हैं, सिंपल, राइट? तो थोड़ा सा इन्हें पढ़ लीजिएगा, स्क्रीनशॉट आप अभी ले सकते हैं यहां से. सो दीज थिंग्स आर देयर, राइट? एडिटोरियल्स वी विल डील विद इन मे बी सेपरेट वीडियो, या फिर ये एडिटोरियल जो है इसको आप खुद से पढ़ लें प्लीज, राइट? सो दिस वॉज ऑल गाइज इन टूडेज डेली न्यूज एनालिसिस. थैंक यू, बाय बाय, हैव अ प्लेजेंट डे, मेरी क्रिसमस टू ऑल ऑफ यू गाइज. थैंक यू.